दोस्तों, ये एक डिजिटल सेंसुई मेड इन जापान का इक्वलाइज़र है जो टोटली डिजिटल है। सब रिमोट कंट्रोल से उसमें होता है, जिसका मैंने पहले वीडियो बनाया हुआ है जो मैं लिंक में बता दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप देख सकते हैं। उसमें ये उसका रिमोट कंट्रोल है, ये रिमोट कंट्रोल है, उससे सेट करना पड़ता है BCA ऐसे सेट करना पड़ता है उसको। A में बहुत बास आता है, B में थोड़ा कम बास आता है, C में बेस ट्रबल सेम आता है। ऐसा ये इक्वलाइज़र है और उसका ये सब फंक्शन है। उसमें माइक भी लगा सकते हैं, उसमें इको सिस्टम भी है, वीडियो इन का भी सिस्टम है, बहुत सारा सिस्टम है उसमें। वेल बहुत पुराना हो गया, करीबन 30-35 साल पुराना होगा, जो मेरे सेंसुई एम्पलीफायर के साथ में ही आया था। और एम्पलीफायर से डायरेक्ट रिमोट कंट्रोल और दोनों कंट्रोल होते थे। तो अभी मैं उसका यूज़, ये मेरे पास जो परफेक्ट कंपनी का मॉसफेट एम्पलीफायर है उसमें मैं यूज़ करके आपको दिखाऊंगा। तो उसका टोटली क्लियर साउंड आपको सुनने मिलेगा, क्लियर, टोटली क्लियर, कोई जात का अंदर वो ट्रबल वाला या बिन ज़रूरी साउंड नहीं बजेगा। इसलिए मैं उसको आपको सुना के बताता हूँ। और इसका वीडियो भी बनाना मैंने सोच लिया। पहले एम्पलीफायर का भी एक बनाया, अभी दूसरे एम्पलीफायर का मैं बना देता हूँ। तो सबसे पहले उसको हम A पर रखेंगे। अभी मैं उसको A पर रखता हूँ, अभी A पर रखा है उसको मैंने। तो अभी उसमें एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग चालू करेंगे, फिर उसमें थोड़ा बजाएंगे, फिर B पर उसको सुनाऊंगा और फिर C पर आपको सुनाऊंगा। तो अभी मैं एक नॉन कॉपीराइट हिंदी सॉन्ग बजाता हूँ। अभी इंग्लिश नहीं बजाऊंगा, हिंदी ही बजाऊंगा। अभी ये नॉन कॉपीराइट हिंदी सॉन्ग मैंने लगाया।
अभी मैं इंस्ट्रूमेंटल उसमें लगाऊंगा, उससे आपको पता चलेगा कि ये लोगों ने इक्विलाइजर सेट किया है तो साउंड कैसे चेंज होता है वो आपको पता चलेगा उससे। तो पहले मैं ये में साउंड बजाऊंगा, तो ये में बजता है। चलो ये चालू करते हैं। देखो पूरा डिफेक्ट, जो साउंड का इफेक्ट आता है वो आपको पता चलेगा। अभी उसको मैं बी पर रखता हूँ। अभी ए पर चल रहा था, अभी बी पर चल रहा है। अभी मैं बी पर रखता हूँ उसको। उसको सी पर रखता हूँ। तो दोस्तों इस तरह ये उसमें इक्विलाइजर सेट किया हुआ है। खुद अपना भी प्रोग्राम बना के भी इक्विलाइजर सेट कर सकते हैं। अभी मैं कोई अच्छा गाना लगा के वीडियो को ख़त्म करता हूँ। दोस्तों इस तरह से इक्विलाइजर वर्क करता है। बहुत अच्छा इक्विलाइजर है। अभी ये रिमोट कंट्रोल इसके अंदर जाता है, लेकिन अभी पूरा ख़राब हो गया है, उसको छेड़ना नहीं है। तो अभी मैंने दिखा दिया ये कैसे वर्क करता है इक्विलाइजर एम्पलीफायर पर। सो थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियो।